नमस्कार, मैं प्रमोद मड़ाका। अपराध का अंत में आपका स्वागत है। भारतीय रेलवे मार्ग गोदाम श्रमिक संघ का राष्ट्रव्यापी दौरा। राष्ट्रीय महामंत्री अरुण पासवान सोमवार को बस्ती शहर में दौरा किया। श्रमिकों ने पासवान जी का पुष्पमालाओं से भव्य स्वागत किया। इस दौरान राष्ट्रीय महामंत्री अरुण पासवान जी ने श्रमिकों से मिलकर उनके हालचाल को जाना। इस दौरान पूर्व प्रदेश अध्यक्ष मनोज सोनकर, राष्ट्रीय अध्यक्ष सुनील पासवान जी, राष्ट्रीय प्रभारी मनोरंजन कुमार, संरक्षकार डुमरियागंज के सांसद, वहीं हनुमानगढ़ी के महंत पूर्व विधायक संजय प्रताप जायसवाल आदियों ने मिलकर श्रमिकों के हालचाल को जाना। वहीं रेलवे गोदाम माल पर उन्होंने गहन चर्चा कर श्रमिकों को हर हालत में मदद करने की जानकारी दी। इस दौरान बस्ती शहर के अनूप कुमार श्रीवास्तव, संजय कुमार मिश्रा, राघवेंद्र प्रताप मिश्रा, राजेश मिश्रा, विजय प्रताप, दुर्गेश, बसंत सोनकर, राकेश, चुन्नीलाल, ब्रजमोहन, गंगाराम, हीरालाल, रामपाल, रवि, मीना देवी सोनकर, अर्चना सोनकर, प्रिया श्रीवास्तव, प्रतीक मयंक आदि श्रमिक मौजूद रहे। आइए हम आपको दिखाते हैं हमारे जिला संवाददाता की एक खास रिपोर्ट।